एक ऐसा पुल जो सदियों से जिंदा है। मेघालय के घने जंगल। यहाँ के लोग पुल बनाते नहीं बल्कि उन्हें उगाते हैं। खासी और जैंतिया ट्राइब्स ने सदियों पहले एक रहस्य सीखा, पेड़ों की जड़ों को मोड़कर रास्ता बनाना। ये कोई लड़ी या पत्थर नहीं है, ये जिंदा पेड़ की जड़ें हैं जो 50 साल में मजबूत होती हैं। दुनिया का हर पुल बारिश में कमजोर होता है, लेकिन ये जितना भीगता है उतना ही लोहे जैसा सख्त हो जाता है। बिना किसी सीमेंट या सरिया के ये 50 लोगों का वजन झेल सकता है। ऐसे ही कुदरती रहस्यों के लिए जुड़े रहें रहस्य मिनट्स।